आप सोच रहे होगे कि मैं इतने दिन से कहाँ गायब हो गई थी, तो मैं आपको बता दूं, हमारा मटेरियल रिस्टॉक हुआ, पैकेजिंग मटेरियल लेकर आए, फिर क्रिएटिव्स, एड प्लानिंग एंड कैंपेन्स भी लाइव हुए। हमने बहुत सारे चेंजेस भी किए हमारे वेबसाइट पे, जैसे हमने कूपन कोड ऐड किए, बहुत सारे फ्रीबीज दे रहे हैं हम फूड बैग पे। बहुत बिजी स्केड्यूल चल रहा था, इसलिए वीडियो भी नहीं बन पा रही थी। बट अपार्ट फ्रॉम दैट, जब आपको विदाउट ऐड के ऑर्डर्स आते हैं तो आपको पता चलता है कि आपके कितने कस्टमर रिपीट हो रहे हैं, एंड दैट्स द रियल विन। आज हमें पुणे से अगेन 2 कस्टमर के रिपीट ऑर्डर आए थे, फिर क्या पार्सल बनाया और निकल पड़े।